चलिए बात करते हैं टिक्सिलिक सिरप की। टिक्सिलिक सिरप जो यूज़ होता है वो मेनली खांसी के लिए यूज़ होता है, वो भी बच्चों के लिए। खांसी में किस टाइप की खांसी होती है, सूखी खांसी के लिए यूज़ किया जाता है। सूखी खांसी इट मीन्स जब से कफ नहीं आता हो, स्पटम बाहर नहीं आता हो, और साथ में गले में खराश और जुकाम में भी ये यूज़ किया जाता है। ये कॉमन रिकमेंडेड ब्रांड है और फॉर मतलब सारे डॉक्टर्स फार्मासिस्ट इसी को रिकमेंड करते हैं। इसके कंपोनेंट की बात करें तो इसके अंदर हम डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड 5 mg में और क्लोरफेंडामिन मेलिएट 2 mg में अवेलेबल होता है। इसकी डोजेस की बात करें तो ये डोजेस वेरी करता है बच्चे के वेट और एज के हिसाब से, जो डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं उस हिसाब से, इसलिए इसको हम अपने अकॉर्डिंग नहीं ले सकते।